आजा बाबा। हाय बम्बा, कुछ खेलोगे हमारे साथ? हाय चमकी। वो क्या हुआ बम्बा? वो ज, ज, तुम ठीक तो हो ना बम्बा? चमकी, मेरी नाक में खुजली हो रही है और मेरी आंखों में पानी आ रहा है। लगता है कि मुझे ज, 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 जुकाम हो गया है। हाँ बम्बा, तुम आके वहाँ बेंच पे बैठ जाओ, तुम्हें अच्छा लगेगा। चलो चलो, आ जाओ। मुझे लगू, जल्दी से उठूंगा। चमकी, क्या? मुझे एक र, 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 रुमाल चाहिए? कहाँ से लाए? बाबा, वो सुनिए, रुमाल कहाँ जाओ, कुछ तो मस्त बात है इस जगह की, गली गली में बात है इस जगह की। यहाँ है खलबली हंसी सर पर चढ़ी, टिकट हो या ना हो ये गाड़ी चल पड़ी। गली गली सिम सिम, गली गली सिम सिम, गली गली सिम सिम, सिम सिम, गली गली सिम सिम। चाबी सबके पास है इस गली की, यहाँ तो छुपी बात है कुछ पते की। बादलों के पीछे हम दौड़ लगाए, मिलके आओ हम धूम मचाए। गली गली सिम सिम, गली गली सिम सिम, गली गली सिम सिम, सिम सिम, गली गली सिम सिम। बम्बा, बम्बा, चलो, डॉक्टर आंटी के पास जाना ही होगा। और उससे पहले तुम्हें चाहिए एक रुमाल भी। चलो। रुमाल ले लो, रुमाल ले लो, रुमाल ले लो। ये है रुमाल यार, इसके कमाल यार, देखो तो जानोगे तुम। ये देखो स्ट्रिप यार, गोल हो चकोर यार, बोलो कौन सा लोगे तुम? ये हरा भी फैंसी, ये पीला भी फैंसी, ये भूरा भी फैंसी, ये नीला भी फैंसी। दादा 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 दादा। हाँ हाँ जी हाँ, एक से एक रुमाल है मेरे पास। कोई भी नहीं है। जल्दी चलो बम्बा। जी हाँ, हर तरह के रुमाल है मेरे पास, छोटे मोटे नरम चमकीले, हैं, रंग बिरंगे कई डिजाइन वाले। कौन से लेंगे आप? बम्बा, जल्दी अपना मुंह ढको। कौन सा? बम्बा, तुम्हें तो लगता है बहुत जोर की सर्दी लग गई है।
हाँ चमकी, तभी तो मुझे एक साफ रुमाल चाहिए ताकि ताकि मुझे जब भी छींक आए तो मैं उससे अपना मुंह ढक लूं। किसी ने रुमाल का नाम लिया? बुम्बा को रुमाल चाहिए मुंह ढकने के लिए। हमारे पास तो बहुत सारे हैं, प्लीज दो ना। एक नहीं, रुमाली लाल के पास है तरह तरह के रुमाल। ये देखिए, चेक्स वाले, धारी वाले, रंग बिरंगे, छोटे लंबे बड़े, कौन सा बोलो, कौन सा दूं? सबसे बड़ा वाला, सबसे बड़ा वाला। फिर से छींक आ रही है। लगता है बहुत बड़ी चीज है। मुंह ढकना है, रुमाल चाहिए। ये रुमाल तो बुम्बा के लिए बहुत छोटा था। फिक्र मत करो, रुमाली लाल के पास है तरह तरह के रुमाल। मैं लेकर आता हूँ बुम्बा के लिए एक बड़ा रुमाल, ठीक है? और हम जाते हैं डॉक्टर आंटी के पास। ओके। चलो बुम्बा, चलो चलो। जुकाम तो है, और ये जुकाम तुम्हारे आसपास सभी को लग सकता है। अच्छा, हाँ, क्योंकि जब तुम छींकते हो तो कीटाणु फैलते हैं, पर तुम इन्हें फैलने से रोक सकते हो। कैसे? बहुत आसान है। जब भी छींक आए तो अपना मुंह रुमाल से ढक लो। तो आंटी जल्दी चुप जाइए, बुम्बा को छींक आ रही है। तो बुम्बा, छींकते हुए रुमाल से मुंह ढकना, इससे कीटाणु नहीं फैलेंगे और सबको सुरक्षा मिलेगी। आंटी आंटी, पता है मैंने भी बुम्बा को यही बोला था। अच्छा? हाँ आंटी, और आंटी कैसे छींक, भागो जल्दी। और बुम्बा, तुम्हें किसी साफ जगह पे लेटकर थोड़ा आराम करना चाहिए। धूल मिट्टी में रहने से और छींक आती है। हाथ भी जरूर धोते रहना ताकि इनमें जुकाम वाले कीटाणु ना रहें और सबको सुरक्षा मिलेगी, ठीक है? हाँ आंटी, मुझे मुझे जब भी छींक आए तो रुमाल से मुंह को ढकना है और किसी साफ जगह पर जाके आराम करना चाहिए और हमेशा अपना हाथ धोते रहना चाहिए, है ना? और एक बड़ा सा रुमाल भी चाहिए। क्या आपने बोला रुमाल? बड़ा सा रुमाल? छींक से कोई है बेहाल? आ गया आपकी सेवा में रुमाली लाल। पेश है दुनिया का सबसे बड़ा रुमाली लाल का खास रुमाल। जल्दी। रुमाली लाल का सबसे बड़ा और सबसे खास रुमाल। ये लो बुम्बा। बुम्बा जल्दी अपना मुंह ढको। बहुत बड़ा रुमाल है और बहुत बड़ी छींक भी। सब चुप जाओ। छू। हाँ?